ये लग रहा है मुझे साहब, वो वाला खंबा है ना, वो वाला भी जा सकता है क्योंकि मिट्टी खिसकती हुई जा रही है और इसको भी ख़त्म कर लेगी वहाँ पे। अब आगे क्या होगा वो कहीं नहीं। हाँ, अब हट लो यहाँ से। कैमरामैन बंटी को लगिया ऊपर आ जा। मैं साइकिल लगाना, ले हट जा। मैं ये बंटी को दिखाता हूँ। ओवरफ्लो बदैया कुंडी पे। कमलागंज का नज़ारा। ये वो मेडिकल में पानी, आप कितना नुकसान हो गया।